नमस्कार दोस्तों, आप सभी को नमस्कार, राम राम। आपका सभी का स्वागत है हमारे अपने YouTube चैनल पर। एक बार फिर मैं आपके सामने एक नया योग लेके उपस्थित हुआ हूँ। ऐसी शुरुआत सर्दी में छोटे बच्चों में, बड़ों में, बुजुर्गों में बलगम की शिकायत एक आम शिकायत हो जाती है। तो बलगम से एक बहुत सटीक और बहुत सरल और बहुत सस्ता उपाय बता रहा हूँ। घरेलू उपाय है। सब चीज़ आपके घर में उपस्थित होंगी, सब चीज़ आपके घर में मौजूद होंगी। आप इसको करें और इसका फ़ायदा उठाएं। इसका आधे 1 घंटे में असर दिखाई दे जाएगा। सबसे पहले अगर बच्चा है तो आधा पान का पत्ता, साबुत आम का वो पान का पत्ता, और कोई बड़ा है तो 1 पान का पत्ता, बगैर चूना कत्था लगा हुआ, सिर्फ पान का पत्ता। 1 पान के पत्ते पे 1 बादाम की गिरी रख लें। जितनी मैं अजवाइन बता रहा हूँ इतनी उस बादाम में अजवाइन डाल दें। और चने बराबर, जैसा चना होता है चने बराबर साबुत नमक की डली, 1 पान का पत्ता, 1 बादाम की गिरी उसके ऊपर रखें, चुटकी भर अजवाइन रखें और चने बराबर साबुत नमक की डली उसके अंदर रखकर, बुजुर्ग है तो उसको चाप कर उसका रस निकल जाए। उसको खाना है, थूकना नहीं है, उसका रस भी पीना है और पान समेत खाना है। और बच्चा है तो आधा पान का पत्ता, आधी बादाम की गिरी, चुटकी भर अजवाइन, छोटी सी डली नमक की, बहुत छोटी सी, वो बच्चे को साबुत दे दें। और साबुत ना दें तो उसको पीस के घोट के चम्मच से बच्चे को पिला दें। आधे पौन घंटे में तुरंत राहत हो जाएगा। जितने भी मेरे दर्शक, मेरे भाई बहन रोगी ये चीज़ देख रहे हो, मेरी बताई हुई बात सुन रहे हो, इसको नोट कर लें, इसको उपयोग कर लें। 1 घंटे में तुरंत राहत, आराम पहुंचाने वाला नुस्खा मैंने आपको बताया है। इसका उपयोग करें और आराम पाएं। आप सभी को जय श्री राम। आप सभी दर्शकों से, इस वीडियो को देखने वाले मेरे प्यारे भाई बहनों से एक मेरा विनम्र निवेदन है, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप सभी को से मेरी विनती है, आप हमें मार्गदर्शन देते रहें। हम आपको नए से नए सिद्ध योग आने वाले वीडियो में बताते रहेंगे। जय श्री राम।